हेलो फ्रेंड्स, मैंने पिछली वीडियो में जैसे आपको बताया था कि मैंने घोंसला बनाया है चिड़िया के लिए और मैंने अब टांग भी दिया। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से मैंने ये बहुत मजबूती से बांध दिया है और यहाँ पे मैंने ये टांग दिया है और चिड़िया इसमें से भी प्रवेश कर सकती है और प्लस यहाँ से भी आराम से जाएगी। अब इसमें चिड़िया रहने लगेगी। अब मैं आपको अगले ब्लॉग में बताऊंगा, अगली वीडियो में चिड़िया जब इसमें घोंसला बना करके रहने लगेगी फिर मैं आपको वो दिखाऊंगा नेक्स्ट ब्लॉग में। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू, धन्यवाद।